पाणीपाग विभागर बड़ सूचना राज्य मुहां आसुची प्रबल वर्षा कालबैशाखी नहीं सूचना रखिला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र 24 घंटे राज्यर 7 जिले में प्रबल वर्षा वज्रपात एने पाणीपाग विभाग येलो वार्निंग जारी होगा सह राज्य में भयंकर ग्रीष्म प्रभाव देखा मिल आहरी 24 ରୁ 48 घंटा राज्य में यह ग्रीष्म प्रभाव जारी रही बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खुर्धा पुरी नयागढ़ गंजाम गजपति में यह ग्रीष्म प्रभाव रही 32 ରୁ 35 डिग्री मध्य रही समस्त सहर तापमात्रा गुड़गुड़ी सांग को ताती वृद्धि नहीं सूचना रखिला विभाग और पाणीपाग विभाग मिलता सूचना अनुसार आगामी 2 दिन मध्य राज्य में 2 ରୁ 4 डिग्री मध्य तापमात्रा ह्रास पाइबार संभावना रही जहाँकि कालबैशाखी आसुथिबारु राज्य में 28 ରୁ आरंभ हो वर्षा वज्रपात 29 बेलू प्रबल अति प्रबल वर्षा सह वज्रपात देखा मिल 1 तारिख पर्यंत राज्यर प्राय अंचल में यह स्थिति लगी रहा नहीं एवं पाणीपाग विभाग सूचना जारी होगा सह येलो वार्निंग दि जाऊँगी तेज सारा राज्य में कालबैशाखी आसुथिबारु आगकू ताती मिल आश्वस्ति बोली पाणीपाग केन्द्र सूचना रखी निश्चय जानतु कौन रही आज पाणीपाग को नहीं बड़ अपडेट क्यों सब जिला केते प्रबल वर्षा वज्रपात सांग को घूर्णिझड़ क्यों सब जिला ग्रीष्म प्रभाव नहीं एवं सूचना रखिला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ चैनल को सब्सक्राइब करिए शेयर करंतु। तो भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी जारी सूचना अनुसार सारा राज्य में देखा मिलूँ कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात गोटे कि 2टी स्थान में आज भयंकर कालबैशाखी देखा मिल केउझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जिलार प्राय अंचल में आज बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात आज मध्यरात्रि देखा मिल पाणीपाग केन्द्र सूचना रखी भारतीय पाणीपाग विभाग जारी सूचना अनुसार आज 8टी जिले में थोड़े कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात लगी रही संभावना येलो वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र कोरापुट रायगड़ा गजपति समेत मयूरभंज केउझर बालेश्वर भद्रक और जाजपुर जिले में आज 24 घंटिया वर्षा वज्रपात नहीं सूचना रखी समस्त जिला मानक बिजुली घड़घड़ी वज्रपात और हालुकार मध्यम धरणर वर्षा सह केतक स्थान में घूर्णिझड़ देखा मिल 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बह आसंता काली कालबैशाखीर प्रभाव आहरी अधिक कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम सह मयूरभंज बालेश्वर और भद्रक जिलार केतक स्थान को एने सतर्क रही कहुई बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सांग को घूर्णिझड़ देखा मिल 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर समस्त जिला मानक पवन बह भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खुर्धा पुरी नयागढ़ गंजाम गजपति में भयंकर गुड़गुड़ी सांग को ग्रीष्म ताती जारी रही सूचना रखिला पाणीपाग विभाग एपटे 29 ରୁ राज्य में भयंकर कालबैशाखी आसुथिबारु राज्य पुणी वर्षा सूचना पाणीपाग केन्द्र 29 बेलू सर्वाधिक वर्षा और वज्रपात नहीं मयूरभंज केउझर ढेंकानाल अनुगुल देवगढ़ सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर बरगढ़ सोनपुर बौद्ध कंधमाल कलाहांडी गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर और नुआपड़ा जिला पाणीपाग विभाग वर्षा सूचना रखी समस्त जिला मानक बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा थिबा बेले बलांगीर सोनपुर और बरगढ़ जिले में प्रबल वर्षा जारी रही सूचना रखिला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र।